أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا صدق الله العظيم. سورة المدثر کی کل ہم نے ابتدا کی تھی اور ابتدائی آیات میں ہم یہ پڑھ کر آئے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ذمہ داری سونپی تھی اس ذمہ داری کو ادا کرنے کا حکم دیا کہ یا ایہا المدثر اے کمبل اوڑھ کر سونے والے اے لحاف اوڑھ کر سونے والے قم اٹھئے فانذر اور لوگوں کو ڈرائیے جو آپ کی ذمہ داری ہے اس ذمہ داری کو ادا کیجئے اور پھر اس کے بعد ایک داعی کو کن صفات کے ساتھ متصف ہونا چاہیے ان میں سے چھ صفات ہم پچھلی صورت میں پڑھ کر آئے اور پانچ باتیں یہاں بتائیں گئی. سب سے پہلے نمبر پر یہ ہے کہ داعی اپنا تعارف نہ کرائے بلکہ وہ رب کا تعارف کرائے اللہ کا تعارف کرائے وربک فکبر رب کی بڑائی بیان کرے. دوسرے نمبر پر یہ کہ اپنے ظاہر اور باطن کو ہر قسم کی گندگی سے پاک رکھے. تیسرا یہ کہ بت پرستی اور شرک اور کفر سے دور رہے. تیسرے نمبر پر چوتھے نمبر پر یہ کہ ولا تمنن تستکثر کسی پر احسان اس ارادے اور نیت کے ساتھ نہ کرے کہ وہاں سے مجھے بدلہ ملے گا اور زیادہ ملے گا. اور پانچویں نمبر پر ولربک فاصبر اور اپنے رب کے لیے صبر کرے. اس کے بعد پھر قیامت کی منظر کشی کی گئی اور ساتھ ہی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت دینا شروع کی لوگ آپ کے مخالف ہو گئے اور ان مخالفین میں سے ایک مخالف ہے ولید ابن مغیرہ جو مکہ کا بڑا سردار ہے اس کا تذکرہ کیا گیا. اور قرآن پاک یہ اللہ کا زندہ کلام ہے زندہ و جاوید کلام ہے. یہ صرف یہ نہیں ہے کہ ولید ابن مغیرہ ہی کے لیے ہے, نہیں, اس طرح کے لوگ ہر دور میں پیدا ہوتے رہتے ہیں. جس طرح ولید ابن مغیرہ تھا اس طرح کے لوگ ہر دور میں پیدا ہوتے رہتے ہیں. سب کے لیے گویا یہ آیات ہیں. جو بھی قیامت تک اس طرح کے لوگ پیدا ہوتے رہیں گے ان کا نقشہ کھینچ دیا کہ جو حق کے مقابلے میں اڑ جاتے ہیں ڈٹ جاتے ہیں اور حق کو جھٹلانے لگتے ہیں ان کی کیا کیفیت ہوتی ہے ان کا کیا منظر ہوتا ہے جھٹلاتے ہوئے اس کو قرآن پاک نے یہاں بیان کیا ہے. ولید ابن مغیرہ کے بارے میں کل والے درس میں ہم پڑھ کر آئے کہ یہ مکہ کا بڑا رئیس تھا بڑا مالدار انسان تھا. اللہ نے بہت اس کو نوازا تھا مال و دولت بھی عطا کیا تھا اور ساتھ میں اولاد بھی اللہ تعالیٰ نے عطا کی تھی. بیٹے تھے اس کے 10 یا 13 بیٹے اللہ نے اس کو عطا کیے تھے. اس کے ساتھ ہی اس کی آمدن میں نے بتایا تھا عرض کیا تھا حضرت سفیان ثوری رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کی آمدن سالانہ جو آمدنی تھی وہ 1 کروڑ کی تھی. 1 کروڑ دینار سونے کے 1 کروڑ دینار اتنا بڑا مالدار انسان تھا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس تشریف لے گئے اس کو دعوت دینے کے لیے اس امید میں کہ یہ مکہ کا بڑا رئیس ہے سردار ہے سمجھدار بھی ہے اس کو بات سمجھ میں آ گئی اگر اس نے ایمان قبول کر لیا تو پھر معاملہ بہت آسان ہو جائے گا باقی لوگ تو اسی کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی ایمان قبول کر لیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو سمجھانے لگے اس کو اللہ کا قرآن پڑھ کر سنایا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے. جب آپ قرآن پڑھ رہے تھے تو اس کی عجیب کیفیت تھی اس کے اوپر قرآن پاک کا اثر ہو رہا تھا اور عجیب سی اس کی کیفیت تھی. جب آپ تلاوت کر کے رک گئے تو یہ مائل ہو گیا قرآن پاک کی طرف اور اس کے دل میں قرآن کی محبت بھی آ گئی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بھی آ گئی. ابھی ایمان قبول نہیں کیا کہنے لگا میں سوچوں گا سوچ کر غور و فکر کر کے بتاؤں گا آپ کو. وہاں سے نکلا قریش کے پاس آیا مکہ والوں کے پاس اور آ کر کہنے لگا کہ واللہ لقد سمعت منہ کلاما با خدا میں نے ان سے ایسا کلام سنا ہے ما ہوا من کلام الانس ولا من کلام الجن جو نہ تو کسی انسان کا کلام ہو سکتا ہے نہ کسی جن کا کلام ہو سکتا ہے وَإِنَّ لَهُ لَحَلَاوَةً
इस कलाम में तो एक मिठास है, एक चाशनी है, ये खींचता है अपनी तरफ। وَإِنَّ عَلَيْهِ لَطَلَاوَةً, और इसके ऊपर एक रौनक है, बारौनक कलाम है ये। وَإِنَّ أَعْلَاهُ لَمُثْمِرٌ, इसके ऊपर का हिस्सा तो फल आवर है, ये फल देने वाला है, इसका ऊपर का हिस्सा ये फल देने वाला है। وَإِنَّ أَسْفَلَهُ لَمُغْدِقٌ, और इसका निचला हिस्सा वो तो पानी बहाने वाला है, चश्मा जारी करने वाला है। गोया ये एक चश्मा हिदायत है, ये सर चश्मा हिदायत है, ये इकरार कर रहा है। और साथ में कहने लगा وَإِنَّهُ لَيَعْلُو, कि ये तो गालिब आकर रहेगा। وَلَا يُعْلَى عَلَيْهِ, ये मغلوب होने वाला नहीं है, ये कलाम भी गालिब आएगा और साहिब कलाम भी गालिब आएगा, कलाम भी मغلوب नहीं होगा और साहिब कलाम यानी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो भी मغلوب होने वाले नहीं है। और फिर कहने लगा वमा यकूलु हाजा बशर, कोई इंसान ये कलाम नहीं कह सकता है। अब इसने जब ये बात बयान की तो मक्का के अंदर को तो एक आग लग गई कि इतना बड़ा रईस और इतना बड़ा सरदार ये कुरान की तरफ माइल हो गया, ये मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ माइल हो गया। अगर इसने इस्लाम कबूल कर लिया फिर तो सारा मक्का गोया मुसलमान हो जाएगा। तो जो मक्का के सरदार थे उनको बड़ी फिक्र लगी कि किस तरीके से इसको रोका जाए। बैठकर मशवरा किया, अबू जहल उस वक्त वहां मौजूद नहीं था, बाद में आया, उसने फौरन मीटिंग बुलाई और मशवरा किया कि क्या किया जाए। तो कोई कुछ कहने लगा, कोई कुछ कहने लगा। अबू जहल बड़ा जहीन आदमी था, इसलिए इसको अबुल हकम कहा जाता था, जमाना जाहिलियत के अंदर इसको अबुल हकम कहा जाता था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको नाम दे दिया अबू जहल का, कि अबुल हकम नहीं है, अकलमंद नहीं है, ये जाहिल है। अगर अकलमंद होता तो अल्लाह के कलाम को इख्तियार करता, अल्लाह ईमान कबूल करता, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होता। तो इसने कहा कोई बात नहीं, मैं इस बात को संभालता हूं। ये आया वलीद इब्ने मुगीरा के पास और अजीब सी शक्ल बनाई हुई इसने, जैसे बड़ा कोई गमजदा हो और परेशान हाल हो। आया, आके कुछ बात ही नहीं कर रहा है, बस चेहरा बनाया हुआ उसके सामने बैठा है। तो वलीद इब्ने मुगीरा ने कहा अबुल हकम क्या हो गया, आप इतने परेशान क्यों हो? कहने लगा क्या बताऊं अपनी परेशानी के बारे में, मक्का के अंदर यह चर्चा हो रहा है कि वलीद इब्ने मुगीरा फकीर हो गया, गरीब हो गया है, उसके घर में कुछ खाने के लिए नहीं है। कितना बड़ा शरारती और कितना बड़ा शैतान इंसान था अबू जहल। कहने लगा कि यह बात मशहूर हो रही है कि वलीद इब्ने मुगीरा बहुत फकीर हो गया, गरीब हो गया है, उसको फाके लग रहे हैं, घर में कुछ खाने के लिए नहीं है। वो तो मोहम्मद बिन अब्दुल्ला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू कहाफा के बेटे अबू बकर के पास चंद टुकड़े लेने के लिए मांगने के लिए जाता है, यानी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु से दूर रखने के लिए उसने ये बात बनाई और कहने लगा कि लोगों में यह चर्चा हो रहा है, इसको घर में कुछ खाने के लिए नहीं है, ये उनके पास टुकड़े मांगने के लिए, चंद टुकड़े मांगने के लिए जाता है। अब ये तो जाहिल था, एकदम गुस्से में आ गया, कहने लगा अच्छा ये कैसे हो सकता है, मैं तो मक्का का सबसे बड़ा रईस हूं, मेरे पास तो इतना माल दौलत है, मैं उनके टुकड़ों पर पलूंगा, अच्छा अब दोबारा वहां नहीं जाऊंगा। ये तो कहा, उसके साथ ही कहने लगा कि मैंने जो बात कही है आकर और ये बयान किया है कुरान पाक के बारे में, तो तुम सच बताओ, तुम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजनून कहते हो, मुझे इंसाफ के साथ बताओ क्या वो मजनून है, वो दीवाना है, पागल है, उसके काम पागलों वाले हैं? तो अबू जहल बड़ा चालाक था, फौरन मानता है, कहता ला वल्लाही, का नहीं बाखुदा ऐसा नहीं है। फिर इसने कहा तुम उनको शायर कहते हो, मैंने शायरों को सुना है, शायरों का कलाम सुना है, तुमने भी सुना होगा, इंसाफ से बताओ क्या ये शायर हैं, शायर हैं, इन्होंने कभी शेर कहा? तो अबू जहल जवाब देता है ला वल्लाही, कहने लगा नहीं बाखुदा। फिर इसने कहा कि तुम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काहिन कहते हो, मैंने भी काहिनों को देखा, तुमने भी देखा है, इंसाफ से बताओ क्या वो काहिन हैं, जो कुछ भी वो पेश करते हैं वो कहानत है? तो अबू जहल फौरन जवाब देता है ला वल्लाही, कहता नहीं बाखुदा ऐसा भी नहीं है।
फिर ये कहने लगा कि तुम उनको कज़्ज़ाब कहते हो, झूठा कहते हो, इंसाफ से बताओ क्या कभी उन्होंने झूठ बोला है। तो अबू जहल इस पर भी कहने लगा ला वल्लाही, कहने लगा नहीं बा खुदा। अब अबू जहल को लगा कि ये एक एक बात करके तर्दीद करेगा और लगता है सारा मजमा ही मुसलमान हो जाएगा, तो फौरन इधर से ही बोलता है, कहता है कि नहीं आप फिर खुद ही बताइए कि वो क्या है, आप खुद फैसला करके बताइए कि वो क्या है, जब वो ना मजनून है, ना शायर है, ना काहिन है, ना कज़्ज़ाब है, फिर वो क्या है खुद बताओ। अब ये मोटा हो गया, जब आदमी की तारीफ की जाती है ना, तो उसने ये कहा कि आप ही ये फैसला कर सकते हैं और कोई फैसला ये नहीं दे सकता है, तो मोटा हो गया, कहने लगा कि हाँ मैं बताता हूं। फिर कुरान ने उसका नक्शा खींचा कि किस तरीके से उसने किया, इन्नहु फक्करा, उसने गौर व फिक्र किया, सोचा, पहले सर नीचे डाला, ना नीचे डालने के बाद गौर व फिक्र करने लगा, कभी हिलाता है सर को, कभी क्या करता है, उसके बाद फिर एक अंदाज़ा लगाया, अंदाज़ा लगाने के बाद ऐसे नज़र उठाकर सामने देखा, इधर उधर देखा, देखने के बाद फिर इस तरीके से अपना मुंह बनाया अजीब तरीके का और तेवरियाँ चढ़ाई, उसके बाद फिर मुंह बसोरा और ज़्यादा नफरत का इजहार किया, उसके बाद फिर इस तरीके से मुड़ गया, पीछे मुड़ गया, मुड़ने के बाद फिर तकब्बुर किया, तकब्बुर में आने के बाद अब ये फैसला करता है, कहता है कि ये अगर हो ना हो तो ये जादू है, यानी कुरान जादू है और जो पेश करने वाला है वो जादूगर है। बस ये फैसला उसने किया, जो उसने इस तरीके से ये गौर व फिक्र किया और ये नतीजा उसने निकाला है, कुरान ने अजीब मंजरकशी की है, बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे हमारे सामने वलीद इब्ने मुगैरह बैठा हुआ है और वो इस तरीके से इस वक्त जो है वो गौर व फिक्र कर रहा है और फैसला सुना रहा है। देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इससे बड़ा गम हुआ कि एक आदमी बिल्कुल करीब आ गया था और करीब आते आते दूर हट गया। उस पर अल्लाह ताला ने अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली देते हुए यह आयत नाजिल फरमाई कि मेरे प्यारे आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, जरनी आप मुझे छोड़ दीजिए, वमन खलकतु वहीदा, और उसको जिसको मैंने तन्हा पैदा किया है, अकेला पैदा किया है, वो बाप का इकलौता है, उसको मैंने पैदा किया, मैं खुद उससे निमट लूंगा, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। वजअल्तु लहु मालम ममदूदा, और मैंने बनाया उसके लिए फैला हुआ माल जो चारों तरफ फैला हुआ था। वह बनीन शुहूदा, और मैंने उसको अता किए बेटे, शुहूदन जो हाजिर रहते थे हर वक्त उसके पास। वह महत्तु लहू तमहीदा, और मैंने उसके लिए तैयार किया, तैयार करना या ये कि मैंने उसके लिए मालो दौलत को फैला दिया, कुशादगी और फराखी मैंने उसको अता की। सुम्मा यतमाऊ, फिर वो तमा करता है, लालच करता है, अन अजीदा कि मैं उसको और दू, कल्ला हरगिज नहीं, दिया उसको जो दिया, अब उसकी तनजुली का वक्त आ गया है। इन्नहु कान ली आयातिना अनीदा, इसलिए कि बेशक कान ली आयातिना अनीदा, वो हमारी आयात का मुखालिफ है, हमारी आयात का दुश्मन है, हमारी आयतों से इनाद रखता है। सउरहिकुहु सऊदा, सा अन करीब, उरहिकुहु अरहका, युरहिकु इरहाक, इसके माने चढ़ाना, सउरहिकुहु मैं चढ़ाऊंगा हूं उसको, सऊदन एक पहाड़ के ऊपर, आग के पहाड़ के ऊपर, सऊद ये जहन्नम के अंदर एक आग का पहाड़ है, इसके ऊपर मैं चढ़ाऊंगा। हदीस में उसकी तफसील आई है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इतना ऊंचा आग का ये पहाड़ है कि इस पे चढ़ते चढ़ते 70 साल लग जाएंगे, 70 साल में आदमी इसकी चोटी तक पहुंचेगा, और पीछे से फरिश्ते डंडे लगा रहे होंगे कि चढ़, और आग का पहाड़ है उसके ऊपर ये चढ़ता जा रहा होगा, 70 साल में ऊपर पहुंचेगा, उसके बाद फिर वहां से इसको नीचे गिरा दिया जाएगा, नीचे गिरा फिर दोबारा चढ़ाया जाएगा, फिर नीचे गिरा गिराया जाएगा, वहां से फिर ऊपर चढ़ाया जाएगा, बस यही सजा उसको मिलती रहेगी। वलीद इब्ने मुगैरा को भी और जो इस किस्म की सोच के लोग होंगे ताकयामत पैदा होंगे सबको अल्लाह ताला यही सजा देगा। सउरहिकुहु सऊदा अन करीब, मैं उसको चढ़ाऊंगा सऊदन आग के पहाड़ पर। इन्नहु फक्करा व कद्दर, ये सजा उसको क्यों दी जाएगी, इन्नहु फक्करा इसलिए कि उसने गौर व फिक्र किया, व कद्दरा और उसने अंदाजा लगाया, फकुतिला कैफ कद्दरा तो वो तबाह कर दिया जाए, कैफा
कैसे कद्दरा, उसने अंदाजा लगाया, सुम्मा कुतिला, फिर वो तबाह कर दिया जाए, कैफा कद्दरा, कैसे उसने अंदाजा लगाया। क्या कुरान के अल्फाज अल्लाह ताला ने लाए हैं, ऐसा लगता है जैसे दिल के ऊपर हथौड़े बज रहे हों। सुम्मा नजरा, फिर उसने उठाकर देखा, पहले गौर व फिक्र किया, सर नीचे डालकर फिर नजर उठाई ऊपर, इधर उधर मजमे को देखा कि सब आ गए हैं। सुम्मा आबसा, फिर उसने तेवड़ियां चढ़ाई, मुंह बनाया उसने, वह बसरा, और मुंह बसोरा उसने, यानी इंतहाई नफरत का उसने इजहार किया, जैसे कोई बहुत ही बुरी बात अब ये बयान करने वाला है, इस तरह का मुंह उसने बनाया। सुम्मा अदबरा, फिर उसने पीठ फेरी, इस तरह घूमा पीछे, वस्तकबरा, और उसने तकब्बुर किया, तकब्बुर करने के बाद फकाला, तो उसने कहा, इन हाजा, नहीं है ये, इल्ला सिहरुन, मगर एक जादू, युसरु, जो मनकूल किया जा रहा है, जो मुंतकिल होता चला आ रहा है, यानी पहले से एक जादू चला आ रहा है, गोया ये फैसला उसने सुनाया कि ये कुरान जादू है, और इससे पहले भी ये जादू चला आ रहा है, कोई नई बात ये नहीं है। इल्ला सिहरुन, इन हाजा, इन नहीं है, हाजा ये, यानी ये कुरान, इल्ला मगर, सिहरुन जादू, युसर जो मनकूल किया जा होता चला आ रहा है, जो मनकूल होता चला आ रहा है, इन हाजा, नहीं है ये, इल्ला कौलुल बशर, मगर इंसान का कलाम, हालांकि वो जानता था और वाकईतन जानता था कि ये इंसान का कलाम नहीं है, ये बंदे का बनाया हुआ कलाम नहीं है, और उसका इकरार वो पहले कर चुका था जब इसने कुरान सुना और आकर बताया इसने कि ये किसी इंसान का नहीं कलाम नहीं, मा हुआ मिन कलामिल इंस वला मिन कलामिल जिन, कि ये इंसान का कलाम नहीं, जिन का कलाम नहीं। वमा यकुलु हाजा बशर, ये भी उसने कहा कि बशर ऐसा नहीं कह सकता है, ये इंसान का कलाम नहीं है। लेकिन अब जब अबू जहल ने आकर इस तरीके से इसको रोकना चाहा, तो उस वक्त ये तकब्बुर के अंदर मुब्तला हो गया, और फिर इसने इनकार कर दिया, हक के करीब आते आते फिर दूर चला गया, और जलालत और गुमराही की दलदल में गिर गया। इन हाजा, नहीं है ये, इल्ला कौलुल बशर, मगर इंसान का कलाम। सउसलीही सकर, सउसलीही सा अन करीब, उसलीही असला युसली, इसके मनाते हैं डालना, सउसली ही, सउसली मैं डालूंगा ही इसको, सकर, सकर में, अल्लाह फरमा रहे हैं कि मैं अन करीब इसको, यानी वलीद इब्ने मुगैरा को और इसकी सोच के जो भी लोग होंगे, इनको मैं डालूंगा सकर, सकर में डालूंगा, जहन्नम के अंदर डालूंगा। वमा अदरा का मा सकर, और आपको क्या मालूम कि सकर क्या है। सकर ये जहन्नम का एक तबका है, जहन्नम के अल्लाह ने बहुत सारे तबकात बनाए हैं, उनमें से एक तबका सकर है, जिसमें सख्त किस्म का अजाब होगा, और बड़े बड़े मुतकब्बिरीन जो है उनको अल्लाह तबारक व तआला उसमें डालेगा, फिरौन, हामान, कारून, शद्दाद वगैरह, जो बड़े बड़े काफिर हैं इनको अल्लाह तबारक व तआला सकर में डालेगा। तो सउसली ही सकर, अन करीब में डालूंगा इसको सकर, सकर में। वमा अदरा का, और आपको क्या मालूम, मा सकर, सकर क्या चीज है। वो ऐसा तबका है जहन्नम का, वो ऐसी आग है, ला तुबकी वला तजर, ला तुबकी, वो किसी को बाकी नहीं छोड़ेगी, किसी को बाकी नहीं रखेगी, वला तजर, और ना किसी को छोड़ेगी, मतलब ला तुबकी, वो जहन्नम में जाने वाले अफराद में से किसी फर्द को छोड़ेगी नहीं, सबको अपने अंदर खींच लेगी, सबको खींच लेगी, कोई छुप जाए कहीं, रह जाए, ऐसा नहीं होगा। जितने जहन्नम में जाने वाले होंगे उस तबके के अंदर सबको वो खींच कर ले आएगी, किसी बंदे को वो छोड़ेगी नहीं। जिस तरह हदीस में आता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जहन्नम से एक गर्दन सी उठेगी, और वो गर्दन मैदान महशर में से जो जहन्नम का हिस्सा है उनको चुनेगी, जिनमें आपने बड़े बड़े अजाबों का तस्करा किया, कि बड़े बड़े गुनाहों का तस्करा किया, और एक ये भी कि जो मुसव्वीरीन हैं, तस्वीरें बनाने वाले, उनको भी वो गर्दन वहां से उठाएगी इस तरीके से। और आज उसका समझना कोई मुश्किल नहीं है, ये हमारे पास होते हैं जेसीबी, क्रेन जो है, ये जिस तरीके से मिट्टी को उठाती है, बस इसी तरीके से वो आएगी, जहन्नम से गर्दन निकलेगी, और वो चुन चुन के अपने हिस्से को
ले जाएगी। तो ला तुबकी, ये सकर का जो जहन्नम का तबका है, हिस्सा है, ये किसी फर्द को बाकी नहीं छोड़ेगा। जो जो उसमें जाने वाले होंगे सबको अपने अंदर समेट लेगा, ले लेगा। वला तजर, और किसी इंसान के किसी अजू को नहीं छोड़ेगा, हर एक अजू को जलाएगा। दुनिया के अंदर ऐसा होता है, कोई आदमी आग में जल जाता है, अल्लाहुम्मा हफ़ज़ना, अल्लाह हिफाजत फरमाए, किसी को आग लग जाए, आग में जलने लगता है, तो अभी जाहिरी जिस्म ऊपर से जलता है तो आदमी खत्म हो जाता है, अंदर तक की चीजें जो है, अंदर के आजा अभी वो जले नहीं होते, दिल जला नहीं होता, ऊपर से जला होता है तो आदमी खत्म हो जाता है। लेकिन जहन्नम की आग तत्पलिउ अलल अफ़इदा, वो दिलों तक जा पहुंचेगी, अंदर की चीजों को भी जला डालेगी, लेकिन मौत आदमी को फिर भी नहीं आएगी। तो वला तजर का मतलब है कि वो इंसान के जिस्म के किसी अजू को बगैर जलाए हुए नहीं छोड़ेगी। अल्लाहुम्मा हफ़ज़ना, अल्लाह हिफाजत फरमाए। ला तुबकी, वो नहीं छोड़ेगी किसी को। वला तजरू, और न जिस्म के आज़ा में से किसी अजू को बाकी रखेगी। लवाहतुल लिल बशर, लवाहतुन, वो झुलसा देने वाली होगी। लिल बशर, बशर से मुराद यहां पर खाल है। लवाहतुल लिल बशर, वो झुलसा देने वाली होगी खाल को, खाल को झुलसा देगी, जला देगी, यहां तक कि खाल जल जाएगी, और जब जलेगी खाल तो अल्लाह ताला नई खाल लगा देंगे, फिर जलेगी फिर नई लगा देंगे, फिर जलेगी फिर नई लगा देंगे, ताकि बार बार ये जलने का अजाब का मजा चखते रहें। कुल्लम नज़िजत जुलूदुहुम बदलनाहुम जुलूदन गैरहा लियज़ूकुल अज़ाब, कुल्लम नज़िजत जुलूदुहुम, जब जब उनकी खाल जलेगी, बदलनाहुम जुलूदन, अल्लाह फरमाते हैं हम बदल देंगे, जुलूदन खाल, और खाल लगा देंगे, लियज़ूकुल अज़ाब, ताकि वो बार बार अज़ाब का मजा चखते रहें। अलैहा तिस्अता अशर, जहन्नम के ऊपर अल्लाह ने 19 फरिश्ते मुकर्रर कर रखे हैं, जो सरदार फरिश्ते होंगे, और बहुत सारे फरिश्ते होंगे, लेकिन जो सरदार होंगे निज़ाम को चलाने वाले, अल्लाह तबारक व तआला उनको मुकर्रर करेंगे, उनकी तादाद है 19। 19 फरिश्ते जहन्नम के ऊपर मुकर्रर किए गए होंगे, जो किसी को बाहर निकलने नहीं देंगे। अलैहा तिस्अता अशर, अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह अपनी अपनी किताब की समझ और फहम अता फरमाए, अल्लाह इसके मुताबिक अमल की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह ईमान कामिल अता फरमाए, अल्लाह ताला गुमराही से, बेदीनी से, गुनाहों से हमारी नस्लों की हिफाजत फरमाए। सुबहानल्लाह व बिहम्दिही, सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, व नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत व नस्तगफिरुक व नतूबु इलैक।